Hello, my dear students. Hope you all are well. We are starting up a fresh chapter, that is algebra, chapter number 9. And today we will pick up assignment 9.1. Algebra is a new branch of mathematics, beta, which allows us to use letters to understand the patterns of numbers. Okay, different series of हमें numbers की दे रखी हैं and we must understand कि वो numbers बने कैसे हैं. Suppose I'm taking we will learn about patterns in this particular assignment. Okay, so let's take even numbers. Okay, I'm taking even numbers now. 2, 4, 6, 8, 10 and so on. Okay. So on मतलब till any value, हम ले लेते हैं n तक की कोई भी value होगी, ठीक है, till n. Alright, so this algebra allows us कि हमें पता चले कि ये series कैसे बन रही है बेटा. You know that 2 में 4, 2 plus किया that becomes 4, 4 में 2 plus किया, यहां पर हम कर रहे हैं plus 2, ठीक है, again we are doing plus 2, फिर यहां पर भी plus 2. We know that कि हम अगर 2 2 प्लस करते रहेंगे विल गेट अ सीरीज ऑफ इवन नंबर्स, बट बाय यूजिंग द पैटर्न्स ऑन अलजेब्रा हम एक जर्नल फॉर्मूला बना लेते हैं बेटा, जिसके बेसिस पर हम कोई भी नंबर का इवन नंबर इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं. सो व्हाट डज दैट मीन? दैट मींस हम फाइंड आउट करेंगे एक जर्नल रूल. अब ये फर्स्ट हमारा क्या है, इवन नंबर है, तो ये कैसे बना है? इट्स पोजीशन 2 इनटू इट्स पोजीशन, पोजीशन क्या है 1, एंड दैट विल बी 2 इनटू इट्स पोजीशन, दैट इज 2, और इसकी पोजीशन क्या है 2 इनटू 3, थर्ड पोजीशन पर है, एंड वी आर मल्टीप्लाइंग इट विद बाय 2. नाउ वी इफ वी हैव टू फाइंड आउट द इवन नंबर एट द प्लेस ऑफ n, सो इट्स जर्नल फार्मूला विल बी 2n. Okay, the position of that particular even number into the 2. So, this is the journal formula. Okay, if we are forming this journal formula, it will help us to find out any of the term in the series. This is the first term, second term, third term. If I want the 15th term, अब 15th term find out करने के लिए, 15th even number find out करने के लिए, we are not supposed to कि इसमें 2 add करें, फिर 2 add करें, फिर 2 add करें, तब तक 14th वाला number add करके, फिर उसमें 2 plus कर देंगे, तो हमारा 15th वाली position वाला number आ जाएगा. But हमें formula पता है, 15th even number find out करना है, we know the formula, that is 2n. ये follow हो रहा है, so 2 into the n, n is the position of that particular term, so it is 15, so the 15th even number will be 30. Okay, so it is basically to ease to find out a series of a number, और उसमें कोई भी given term find out करने के लिए हमें एक आसानी भरा तरीका, okay, easy way to make a term in the given series. Okay, so that's why we use these patterns. MCQ 1, a series of numbers is given to us and we have to find out its nth term. Nth term मतलब n position पर जो इसकी term है, उसका हमने value find out करनी है. So, firstly we will start to find out कि ये series बनी कैसे है. ये कैसे बनी है बेटा, 6 में 5 plus किया तो we will get 11. 11 में 5 plus किया, we will get 16. 16 में हमने plus किया 5, we will get 21. Similarly, 5 plus किया, we will get 26. So, journal formula इसका क्या है? Journal formula is add 5. इसमें क्या कर रहे हैं हम? 5 add कर रहे हैं. Now, the first term बनी कैसे है? You know that first term जो बनी है, term 1 जो बनी है, that will be जितना add कर रहे हैं into the position. Position कौन सी है इसकी? First. अब देखो, इसको multiply करके आता है हमारे पास 5, but हमारी जो first term है, that is 6. तो 5 बन्स अ 5 plus 1. So the formula is 5 into 1 plus 1. Now we have to check this formula for term 2. अब term 2 हमारी क्या है?
11 है, 11 अब हमने चेक करना है क्या 11 इसी फॉर्मूला से बन रहा है 5, जो इनके बीच में डिफरेंस है वो हमने फाइंड आउट किया जितना हम इसमें ऐड कर रहे हैं 5 इंटू इट्स पोजीशन, पोजीशन इज 2। अब नेक्स्ट फॉर्मूले में हमने क्या लगाया प्लस 1, ओके सो लेट्स सी कि वो 11 बनता है या नहीं। 5 टू जर 10 प्लस 1 ये 11 बन गया, दैट मीन्स यही फॉर्मूला पूरी सीरीज में यूज हो रहा है। सो अब इसकी हम nth टर्म फाइंड आउट कर सकते हैं, द nth टर्म विल बी 5 इंटू द पोजीशन, पोजीशन कौन सी है फर्स्ट टर्म थी तो 1 मल्टीप्लाई किया, सेकंड टर्म थी तो 2 मल्टीप्लाई किया 5 में, अब nth टर्म फाइंड आउट करनी है सो इट विल बी 5 इंटू एन प्लस 1 जो हमने फॉर्मूला में लगाया दैट विल बी द प्लस 1, सो द nth टर्म विल बी, nth टर्म विल बी 5 इंटू एन 5n प्लस 1, सो दिस विल बी द nth टर्म ऑफ दिस पर्टिकुलर डेटा। होप यू हैव अंडरस्टूड बेटा, हमने क्या किया जो भी हमें सीरीज गिवन थी हमने उसका पैटर्न सेट पैटर्न को समझने की कोशिश करी कि 6 से 11 कैसे बना, 5 ऐड हुआ है, फिर हम चेक करेंगे क्या ये ही फॉर्मूला आगे भी यूज हो रहा है, 11 में 16 बनाने के लिए भी हमने 5 ऐड किया, 16 में 21 मिला बनाया बाय एडिंग 5, सो इट्स द जर्नल फॉर्मूला, जर्नल फॉर्मूला क्या है एड 5 इन ईच टर्म, बट वी हैव टू फाइंड आउट अ फॉर्मूला कि फर्स्ट टर्म बनी कैसे है, सो फर्स्ट टर्म बनी थी हमारी जो उनके बीच में डिफरेंस था 5 का, 11 माइनस 6 इज 5 जो हम एड कर रहे थे इसके अंदर, सो 5 इंटू द पोजिशन, पोजिशन क्या है 1 प्लस 1, जब हमने 5 इंटू 1 किया 5 एन से क्या हमारा आंसर आ रहा था नहीं आ रहा, 5 इंटू 1 करने पर 5 आ रहा था बेटा, बट हमारी फर्स्ट टर्म जो है वो 6 है, सो हमें पता चला कि इसमें हमने एड 1 करना है, सो वी हैव डन दैट एंड वी हैव चेक दिस ओवर 2 ऑल्सो, टर्म 2 पर भी हमने चेक किया, देखो 5 इंटू द पोजिशन ऑफ द नंबर दैट इज 2 प्लस 1 दैट बिकम्स 10 प्लस 1 दैट इज 11, होप दिस इज क्लियर बेटा, वी आर मूविंग टू नाउ द पैटर्न विद मैथ स्टिक, अब वी आर मेकिंग अ लेटर यू विद द हेल्प ऑफ मैथ स्टिक, अब हमने लेटर बनाने के लिए बेटा वी हैव यूज हाउ मेनी मैथ स्टिक, फर्स्ट लेटर बनाने के लिए फर्स्ट पैटर्न में 1 2 3, ओके नेक्स्ट में 1 2 3 4 5 6, हाउ मेनी 6, तो यहां पर हमारी 3 मैथ स्टिक लगी है, यहां 6 लगी है एंड यहां 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9, नाउ यू हैव टू सी कि हमारी कैसे लग रही है ये पोजीशन, अब ये बनाने के लिए बेटा जर्नल फॉर्मूला हमारा लगा है 3 इंटू 1 बाय बिकॉज वी आर एडिंग 3 मैथ स्टिक्स टू मेक द पैटर्न गोइंग, सो 3 इंटू 1 इट विल बी 3 इंटू 2 बिकॉज ये सेकेंड सीरीज पर है एंड 3 इंटू 3 बिकॉज इट इज ऑन द थर्ड नंबर, थर्ड हमने ऐड किया, ऐसे ही हमने x नंबर तक इसका पैटर्न फाइंड आउट करना है, सो द फॉर्मूला विल बी कितने पैटर्न्स में हमने कौन सी कितनी मैथस्टिक्स लगी हैं, क्या लगेंगी 3 इज द जो हमारा डिफरेंस है नंबर्स में पैटर्न के 3 इंटू एक्स, एक्स भी ले सकते हैं एन भी ले सकते हैं, एन इज द नंबर ऑफ द पोजीशन इन द पैटर्न, सो दैट विल बी द फॉर्मूला विल बी 3x, ओके होप दिस इज क्लियर। नंबर 4 डी पार्ट 1 5 9 13, अगेन अ सीरीज ऑफ नंबर एंड वी व्हाट वी हैव टू फाइंड आउट, वी हैव टू फाइंड आउट द जर्नल रूल nth टर्म एंड द 100th टर्म, ओके सो जर्नल रूल इज हम फाइंड आउट करेंगे कि कैसे बन रही है ये सीरीज, 1 में हमने क्या ऐड किया 5 बना, डेफिनेटली नेक्स्ट नंबर बड़ा है तो हमने ऐड ही किया होगा, इफ द जो ये वाला नंबर है ये बड़ा है, फर्स्ट नंबर बड़ा है सेकंड स्मॉलर है तो हमने फर्स्ट नंबर में से सेकंड को माइनस किया होगा, बट इट इज इन इंक्रीजिंग ऑर्डर सो दैट मीन्स हमने इसमें ऐड ही किया है, सो 1 में 4 प्लस करते हैं तो 5 बनता है, वी विल चेक कि सेम ही फॉर्मूला यूज हो रहा है, 5 में भी अगर हम 4 प्लस करते हैं दैट बिकम्स 9 और 9 में अगर 4 प्लस करते हैं दैट बिकम्स 13, सो द जनरल फॉर्मूला इज एड 4, ओके सो दिस इज द जनरल फॉर्मूला,
नाउ nth टर्म क्या होगी, nth टर्म हमने फाइंड आउट करनी है वो क्या होगी, पहले हम फर्स्ट टर्म फाइंड आउट करेंगे। टर्म वन कैसे बनी है, टर्म वन आपको पता है जो जनरल रूल है उसमें एड फोर है, दैट मीन्स फोर विल बी मल्टीप्लाइड विद द पोजिशन ऑफ दैट पर्टिकुलर टर्म, फोर इंटू वन दैट इज फोर बेटा। जब हम फोर को वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, कैसे किया, जनरल रूल था फोर एड हो रहा है तो दैट विल बी फोर इंटू द पोजिशन ऑफ द फर्स्ट टर्म। अब फर्स्ट टर्म है ना, तो इसका वन मल्टीप्लाई कर दिया हमने, दैट बिकम्स फोर इंटू वन, बट हमारी फर्स्ट टर्म क्या है, वन है, तो वो कैसे बनी है, फोर इंटू वन इज फोर, बट फोर तो नहीं है हमारी फर्स्ट टर्म, तो उसमें से अगर हम थ्री माइनस कर देते हैं वी विल गेट वन, फोर इंटू वन इज फोर माइनस थ्री दैट इज इक्वल टू वन एंड दिस वन इज इक्वल टू दिस, ओके। सो द जनरल फॉर्मूला इज एड फोर, बट टर्म कैसे फॉर्म हुई है, द फॉर्मूला फॉर दैट इज फोर इंटू द पोजिशन ऑफ दैट पर्टिकुलर टर्म माइनस थ्री। अब हम ये टर्म टू पर भी चेक कर लेते हैं एक बार, टर्म टू पर जो हमने चेक किया द फोर, फोर हमने एड किया था, सो फोर इंटू द पोजिशन, अब पोजिशन क्या है इसकी, टू माइनस थ्री हम लगा रहे हैं, सो फोर टू ज एट माइनस थ्री, ये क्या आया हमारा फाइव एंड इट इज इक्वल्स टू दिस, सो दैट मीन्स फर्स्ट एंड सेकेंड टर्म सेटिस्फाई कर रही है इस फॉर्मूला को, दैट मीन्स जो हमारी nth टर्म होगी वो क्या होगी, फोर इंटू एन, एन इज द पोजिशन ऑफ दैट टर्म, दिस इज nth टर्म दैट्स वाई वी आर मल्टीप्लाइंग विद एन, माइनस थ्री, सो दैट विल बी फोर इंटू एन विल बी फोर एन माइनस थ्री। हाउ वी फाइंड आउट हंड्रेड टर्म, फोर इंटू द पोजिशन ऑफ दैट पर्टिकुलर टर्म, पोजिशन क्या है, हंड्रेड नंबर की टर्म है तो इंटू हंड्रेड माइनस थ्री, सो दैट विल बी फोर हंड्रेड माइनस थ्री दैट इज इक्वल टू थ्री नाइनटी सेवन। आई होप बेटा दिस इज क्लियर हाउ वी कैन चेक द सीरीज ऑफ अ गिवन नंबर एंड उसकी हेल्प से वी कैन फाइंड आउट द जनरल रूल, और कोई भी नंबर की टर्म हम फाइंड आउट कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ जनरल रूल। जनरल रूल जैसे ही हमें पता चलता है वील फाइंड आउट द रूल फॉर टर्म्स फॉर्मेशन, टर्म से जैसे ही हमें रूल पता चलता है वी कैन फाइंड आउट द ईच एंड एवरी टर्म इन द सीरीज। Okay, I hope this is clear. I'll send the PDF of this particular assignment with this video. Okay, so you have to complete assignment 9.1. Good luck.